So I think you are muted. Yes, thank you. Good evening. Good evening. Good evening, sir. Okay, so here we are. Only four of you have come so far. 7:45 ho chuke hai, lekin sirf char log aaye hain. Usna Sheikh. Oh, Usna Sheikh, how are you? How are fine, you? Fine, sir. मुझे ये GM can be replaced as what बेटा मेरे को याद ही नहीं आ रहा है GM can be replaced as what there are two things equal to ऐसे दो बार था क्या था मैं भूल गया small little r square and small gh small r square my god superb answer superb I liked it ये हम लोगों ने किया था right yes there were three notes I have given note four also I want you to write note four में क्या है मालूम है If the body is at a height, which is very, very small compared to radius of the earth, agar h bahut chota hai radius of the earth se, so gh can be approximately g into 1 minus 2h upon r. At a height, na? Gh. Ye zara likh dalo. If note 4 karke likh dalo, if h is very small compared to radius of the earth, gh is approximately equal to g. This is for JEE NEET. Ye JEE NEET ke time pe ye formula kafi useful hai. अच्छा अभी मुझे एक बात तो बताओ मैं भूल गया बिल्कुल मुर्तजा ओ मुर्तजा यस जीएच और जी में क्या फर्क है और बनने में डिफरेंस पूछे बेटा जीएच एंड जी व्हाट इज जीएच एंड व्हाट इज जी सो शुड आई नो मुर्तजा अरे मुर्तजा एक्सीलरेशन टू द हाइट अबव द अर्थ समथिंग And what is G? What is G, chota G? Sir, it was due to gravity at the Earth. At the Earth? Acceleration due to gravity. At the Earth's surface. Okay. Now, you know, ek bar ki baat kar deta hu. एक बार हुसैन दागिना वाला मेरे कैबिन में आ ही गया बोला सर वो सब ठीक है आपने है ना एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी एट ए हाइट निकाला किधर निकाला एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी एट ए हाइट एच अबव द अर्थ सरफेस दैट इज जी एच लेकिन सर अगर डेप्थ पे जाएंगे अंदर एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी मुझे यहां निकलना है जी एट ए डेप्थ तो सर क्या होगा विल इट चेंज और इट विल रिमेन सेम व्हाट एग्जैक्टली विल हैपन सर टेल मी क्वेश्चन इज राइट और रॉन्ग Question right or wrong? Hussein? Right. So that is what we are going to do. A question likho. Derive an expression for. Aisa likho. Derive an expression for. Derive an expression for. Acceleration due to gravity. Acceleration due to gravity. At a depth d. At a depth chota d. At a depth chota d from the surface of the earth. All right. Aur ye answer likhna chalu karo. Sabse pehle left capital M, capital R, chota M, D, G, ye sab likho. Mere saath saath likho. Aur kuch nahi dikh raha hai to mere ko bolo. Depth D below Earth's surface. M dash equal to mass of Earth of radius R minus chota d. R minus chota d. मैं समझाऊंगा आपको और एंड बिंदास क्वेश्चन पूछो बिंदास सर ये क्या वो क्या यू कैन आस्क इन हिंदी मराठी गुजराती
देखिए डायग्राम भी बना सकते हो, अगर डायग्राम बनाओगे तो भी चलेगा। ये M है, ये M डैश है, ये बुल्ला नहीं, M डैश। ये D है, ये R माइनस D है। At the earth surface छोटा G, at the depth छोटा G D। ऐसा लिखो, we know that। हाँ कॉपी किया क्या यहाँ तक? ये कॉपी किया आप सभी ने? अच्छा कॉपी, ओके कॉपी कर। और कुछ नहीं दिख रहा है तो मेरे को पूछो, सर दैट इज नॉट विजिबल, दैट इज नॉट क्लियर, प्लीज आस्क। अरे बहुत कम लोग है, तीन लोग एब्सेंट है। कोनन कुरैशी आर यू देयर? कोनन, कोनन एब्सेंट है। और रोशनी आई? रोशनी कोनन क्यों नहीं आई? तो उसका नेट नहीं चल रहा प्रॉपर। और अस्का? अस्का भी नहीं है। अस्का क्यों नहीं आई? मार्च मार्च शेख इज जॉइनिंग आई गेस। जरा उसको बोलो ना, मैं इधर से फोन नहीं कर सकता हूँ। हाँ कोनेन आ गई, कोनेन आई, अस्का, कोनेन, अस्का को भी बोलो। वी नो दैट GM equal to GR square. Therefore, छोटा G equal to GM upon R square. That is G into rho into 4 upon 3 pi R cube upon R square. Therefore, छोटा G equal to G into rho into 4 upon 3 pi R. Equation number 1. देखो इधर देखो, पहले तो मैं एक बार लिख देता हूं फिर मैं एक्सप्लेन कर दूंगा। फॉर डेप्थ जी डी इक्वल टू जी रो फोर अपॉन थ्री पाई आर माइनस डी, इक्वेशन नंबर 2। राइट, डिवाइड 2 बाय 1 एंड देयरफॉर जी डी अपॉन जी equal to R minus chota d upon R, or that is 1 minus d upon R, and therefore GD equal to G into 1 minus chota d upon mota R. This formula you have to learn by heart, learn by heart. Main ab ruler maar raha hu, sabhi log dhyan se dekhiye how I am beating the ruler on the board. Then I'm going to ask, then I'm going to ask different students. Meri awaaz sunte jao. Okay, we know that. Hai. Yahan pe jo likha hai, we know that likha hai. Copy kar liya sabhi ne? I'll not wait for late comers. Hai. I'm copying. Okay. Late comer लोग screenshot ले लो, बाकी लोग लिखो, क्योंकि जो screenshot लेता है ना वो phone में ही पड़ा रहता है, कभी book में नहीं आएगा, ध्यान रखना। Remember that. आलोक, are you understanding? आलोक बेटा, आलोक, आलोक गुप्ता, अरे आवाज ही नहीं कर रही। अरे यार नेट तुम्हारा अच्छा वाला ले लो यार, नेट है ना कोई,
टेक अ गुड वाईफाई, मेरे ख्याल से जियो का वाईफाई ले लो, जियो इज स्ट्रॉन्ग, रेयरली प्रॉब्लम आता है अभी आजकल. देखो इधर देखो सब लोग अभी अगर लिखना प्लीज स्टॉप राइटिंग. आवर क्वेश्चन इज व्हाट यू नो, आवर क्वेश्चन इज डिराइव एन एक्सप्रेशन फॉर एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी एट अ डेप्थ डी बिलो द अर्थ सरफेस. नीचे ऑन द अर्थ सरफेस जी है तो नीचे जी कितना होगा ये पूछा है हमको. ऑलराइट तो देखो हम लोग क्या करेंगे, lift capital M to the mass of the earth, radius of the earth, two times mass of the body, d is depth of the body from the surface of the earth. All right, g equal to acceleration due to gravity at the earth surface, g equal to acceleration due to gravity at a depth d below the earth surface, and that's equal to mass of this earth. ये blue वाला बना है ना mass of what radius r minus d m dash. Okay, now एक काम कर सकता हूँ, एक चीज मैं कर सकता हूँ खाली, अगर इफ यू वांट नहीं जाने दो उसकी जरूरत नहीं. ओके, वी नो दैट जीएम इक्वल टू जीआर स्क्वायर, देयरफॉर जी विल बी व्हाट, जी विल बी जीएम अपॉन आर स्क्वायर. जी मास के बदले डेंसिटी इनटू वॉल्यूम, व्हाट इज द वॉल्यूम ऑफ अ सॉलिड स्फीयर, 4/3 πr³/r² तो जी का आंसर है कैपिटल जी इनटू रो इनटू 4/3 r³/r² विल मेक इट आवर इक्वेशन नंबर 1. At for depth, इधर g के बदले g d, ये सब as it is, ये सब r के बदले r minus d. मैं थोड़ा shortcut कर रहा हूँ, m dash की जरूरत नहीं पड़ेगी. Actually g को g m dash upon r minus d का square लिख सकते थे हम लोग, लेकिन इसकी जरूरत नहीं है. तो therefore g d को g rho 4/3 πr⁻ d. Equation number 2, divide 1/2. If you divide one, divide 2/1. ये क्योंकि g d चाहिए ना इसलिए ऊपर रखने के लिए 2/1. तो जी डी अपॉन जी इक्वल टू आर माइनस डी अपॉन बड़ा आर, दैट इज 1 माइनस छोटा डी अपॉन मोटा आर, देयरफॉर जी डी इज जी इनटू 1 माइनस डी अपॉन. एक नोट देखो, एक नोट बड़ा इंटरेस्टिंग नोट है. सपोज एक बार है ना हुसैन दागिना वाला को यहां से नीचे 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 ले जाके सेंटर ऑफ द अर्थ पे ले गए हम लोग, तो व्हाट इज डी बिकम, सेंटर ऑफ द अर्थ पे ले गए तो व्हाट इज डी इक्वल टू, डेप्थ कितने कहां पे ले गए हम लोग उसको हुसैन दागिना वाला को, अगर यहाँ से बोले घुस जा और सेंटर में जाके बिठा दिया उसको, तो व्हाट इज द डेप्थ इक्वल टू, एट व्हाट डेप्थ वी हैव टेकन हिम. अरे सेंटर ऑफ द अर्थ पे पहुंचा तो कहाँ पहुंचा, सेंटर पे पहुंचा तो यहां तक का डिस्टेंस कितना, रेडियस तक जाने दो, मैं पूछता नहीं तुम लोग को. इफ डेप्थ इक्वल टू आर, इफ डेप्थ इज इक्वल टू आर, व्हाट इज आर माइनस आर, what is r minus r, r upon r, what is capital r upon capital r, chalo theek hai 1, so that is gd equal to g into 1 minus 1 and therefore gd equal to 0, matlab acceleration due to gravity at the center of the earth is 0, acceleration due to gravity at the center of the earth is always 0, is always 0, ye note 1 ho gaya. I hope that's clear. ये अच्छा ये समझ में नहीं आता है, अगर सेंटर ऑफ द अर्थ पे ले गए तो डेप्थ बिकम्स इक्वल टू रेडियस ऑफ द अर्थ. ऐसा अंडरस्टूड. तो कोई बोलता नहीं है यार, बोलो ना सर डेप्थ इक्वल टू रेडियस ऑफ द अर्थ, एक भी बोलो जिसको समझ में आया वो बोल देगा, तो मैं समझ जाऊंगा पूरी क्लास को समझ, नहीं तो पूरे लोग गजनी. ओके मिटाओ इसको, दिस इज क्लियर, ऑल ऑफ यू अंडरस्टूड दिस. Yes, sir. Okay. अब मुझे एक बात बताओ ना, acceleration due to gravity ऊपर जाते हैं तो भी कम होता जाता है, ऊपर जाते हैं तो it goes on decreasing, नीचे जाते हैं तो भी कम होता जाता है, तो till में acceleration due to gravity सबसे ज्यादा कहाँ होता है, where is the acceleration due to gravity maximum, on surface of earth, that's right, acceleration due to gravity is maximum when the body is at the surface of the earth. और सेंटर ऑफ द अर्थ पे क्या एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी, एंड द सेंटर ऑफ द अर्थ क्या है, जीरो. तो हम लोग ना ऐसे एक ग्राफ बना दे, देखो ये सपोज एक हॉरिजॉन्टल लाइन, दिस सपोज पॉइंट टू रिप्रेजेंट द सेंटर ऑफ द अर्थ, पॉइंट टू, लेट अस से पॉइंट टू इज हियर,
O is here, S is surface of the S is the at the surface of the and यहाँ पे मुझे plot करना है acceleration due to gravity और ये height h पे जा रहे हैं यहाँ से this is what is surface of the earth, this is center of the earth and this is we are going height h. This is depth. मुझे इतना तो बता दो कि यहां से acceleration due to gravity is maximum. यहां पे g है surface of the earth पे. S means surface of the earth. यहां से ये नीचे आएगा ना ये कम होता जाएगा कि बढ़ता जाएगा ऊपर कम होएगा एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी विल बी इंक्रीज और डिक्रीज व्हेन यू गो डाउन द अर्थ सरफेस डिक्रीज इट इंक्रीज और डिक्रीज तो डिक्रीज होते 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 इट बिकम जीरो वेयर एट द सेंटर ऑफ द अर्थ और जब ऊपर जाते हैं ना तो इट डिक्रीजेस लाइक पैराबोला ऐसा इट डिक्रीजेस लाइक दिस. This is at a height, this is at the depth. Maximum you can see is at the earth surface. G is maximum. G is maximum at earth. It draw kar lo. This is what is GH. This is what is GD. ड्रॉ कर लो इसको बेटा सब लोग ऐसे ग्राफ है ना ग्राफ से बहुत अंडरस्टैंडिंग क्लियर होती है तो और ग्राफ वेरी यूजफुल फॉर JEE नीट. Jitu, are you there? Jitu? Jitu? Yes, sir. तुम आवाज किया करो थोड़ी बहुत जब भी आओ ना तो कुछ आवाज करो सर वो एक्चुअली मेरा भी पूरा का पूरा ब्लर आ रहा है. अरे यार ब्लर आ रहा है तो आवाज करो चलो आवाज करके इतना ही बताओ कि सर मेरा ब्लर आ रहा है सर आई एम जीतू ब्लर आ रहा है ऐसे बोल के चालू रखो ओके एवरी टाइम यू स्पीक समथिंग हाँ सर बिटाओ ओके ना क्वेश्चन नंबर 36 पढ़ दो जीतू आई थिंक आवाज में प्रॉब्लम नहीं है ब्लर में प्रॉब्लम है क्वेश्चन 36 मेरा पेज नंबर विल नॉट मैच एज वी गो फ्रॉम वन प्लेनेट टू अनदर प्लेनेट जरा देखो मिला सर से एक मिनट अस्का नहीं है ये अस्का सर पेज नंबर पेज नंबर विल डिफर क्वेश्चन 36 अरे क्वेश्चन नंबर देखना यार क्वेश्चन 36 ग्रेविटेशन चैप्टर नहीं मिला क्वेश्चन नंबर 36 हाँ किसी को भी मिला क्या Yes, sir. Page sir, number 173. Sir, read करूँ? हाँ, read करो ना इसीलिए बोल रहा हूँ. As we go from one planet to another, how will be the mass and weight of our body change? This is what we want to know. ये लिख डालो question. मतलब जगह छोड़ दो question 36. ओके. अब है ना? अब suppose अपना Let us say Afif Qureshi को अर्थ से लेके गए जुपिटर पे Afif Sayyed उसको अर्थ से लेके गए जुपिटर पे सपोज Afif Sayyed का मास था
एम, उसका मास था एम. वो लोग बोलते हैं मास कैसे चेंज होगा, अर्थ से जुपिटर पे जाएगा तो हाउ मास चेंज, और दूसरा है हाउ विल द वेट चेंज, हाउ द वेट ऑफ अ फीट विल चेंज इफ ही इज टेकन फ्रॉम वन प्लेनेट लेट अस से अर्थ टू अनदर प्लेनेट लेट अस से जुपिटर. ये आंसर तो आना चाहिए आपको. इसका आंसर मास रिमेंस कांस्टेंट. दैट इज राइट, दैट इज राइट. मास ऑफ अ बॉडी नेवर चेंजेस. ये 50 किलो का है ना इधर, तो उधर जाके भी वो 50 किलो का रहेगा. ऐसा 80 किलो का है तो उधर भी 80 किलो का रहेगा. बट वेट विल चेंज. वेट इज व्हाट, एम इनटू जी. व्हाट इज वेट, एम जी, बिकॉज जी चेंजेस. तो एक आंसर लिख डालो. पहला लिखो मास विल रिमेन अनचेंज्ड. सिंपल आंसर ऐसे लिखो, इट इज अंडरस्टूड व्हेन वी टेक फ्रॉम वन प्लैनेट टू अनदर प्लैनेट, मास विल रिमेन अनचेंज्ड. All right, up second. Title equal weight. Maybe weight equal to which force? Weight equal to which force? Weight of a body is equal to which force? Sir, mg. But which force? Weight is given by because of what we experience weight? Due to gravity. That is right. That is right. Weight equal to gravitational force. Or therefore W equal to gravitational force Fg. Therefore W equal to Gm. G is universal constant. अरे हाँ, G capital G थे, मैंने last time बहुत पूछ रहा था, सब घबरा गए थे. Aska Sheikh, you are coming late. I don't like. Conan Qureshi, what is capital G? Conan Qureshi, what is capital G? Gravitational constant. That is right. उससे भी अच्छा बोलो universal gravitational constant. G m m upon r square. अच्छा मुझे एक बात बताओ, जब body को यहाँ से यहाँ ले जाते हो तो g change होता है कि g same रहता है, capital G change होता है ना थोड़ा थोड़ा कि same रहता है? Sir same. Same रहता है. और mass of a fifth change होता है कि mass also छोटा है, also remain the same. Mass of a fifth will remain same or it will change? अरे अभी अभी तो बताया है same. So that means G and MR. इसको क्या बोलेंगे? G and MR. Constant. Constant. तो यहाँ पे लिखो therefore W is proportional to M upon R square. Since G and छोटा M are constant. Since capital G and chota M are constant. Achha, mass of the earth will change, mass of Jupiter or mass of earth will be same or different? Different. Different. That's why it is also different. Therefore, ye jaan rakhna. Aur bhi aisa karna hai, so weight of the body on Jupiter. Please note, WJ is not weight of Jupiter. Weight of body. Weight of body, yeah? Weight of body on Jupiter upon weight of body on Earth will be equal to what? बताओ क्या लिखो इधर? ऊपर क्या, नीचे क्या, इधर क्या, इधर क्या? Anyone? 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 ये मैंने बहुत बार सीखा है. जीतो तुम बोलो. चलो क्या यहाँ पे और दूसरा क्या यहाँ? जीतो. So MJ upon ME. That's right. और सर ये आर ई अपॉन आर जे और सर वहाँ पे ऊपर टू होल स्क्वायर. ऊपर टू नहीं बोलते उसको, स्क्वायर बोलते हैं. क्या टू बोलते हैं? स्क्वायर. सॉरी सॉरी. गुड आंसर जी, तुम बोलते रहो ऐसे. एवरीवन, आई डोंट नो, एवरीवन मस्ट गो ऑन स्पीकिंग समथिंग और अदर. तो क्लास में क्या लेक्चर लेने में मजा आता है एकदम. चलो एक कॉपी किया, कॉपी किया सभी ने. अच्छा तुम लोग सबके लेक्चर में ऐसे ही रहते हो क्या, बोलते नहीं हो चुपचाप? आफिफ. ओ आफिफ. यस सर. एवरीबॉडी कीप क्वाइट इन ऑल लेक्चर्स. सर बोलने दे. आंसर यू. आंसर ओके, दैट्स गुड. चलो ठीक है, इसके बाद हम लोग लेते हैं कुछ कुछ प्रॉब्लम, कुछ कुछ प्रॉब्लम. 36 के बाद आई वुड लाइक यू टू रीड. बेटा 39 पढ़ के बता. क्वेश्चन 39. जीतो. यस सर. आई एम कॉपीइंग. वन सेकंड सर, आई वाज कॉपीइंग सर. रीड करूं? अरे अरे
Even I was copying. अरे कितने टाइम से लिखा हुआ था, किसने कॉपी किया है? Anyone who has copied? Anyone who has copied? No sir. अरे बाप रे, लिखो चल. क्या लिखा था मैंने? Weight of body equal to gravitational force. And therefore W equal to FG. Therefore W equal to bada G, bada M, chota M upon R square. Therefore W proportional to M upon R square. इधर क्या लिखा था bracket में बताओ? क्या लिखा था यहाँ पे पहले? Anyone remembers? VNM are constant. That's lovely answer. Alok, very good answer. आलोक का ठीक हो गया माइक अभी तो. WJ weight of WJ is not weight of Jupiter, it is क्या है WJ means? So weight of body on Jupiter. That's lovely answer. पर मेरे को एक जल्दी बोले ना तो चलेगा मेरे को, लेकिन बोलो प्लीज बोलो. ऐसा नहीं तो अकेलापन लगता है कि मैं अकेला इधर लेक्चर दे रहा हूँ, कोई मेरे साथ नहीं है. ये रहा आंसर आपके सामने, कॉपी कर लो आराम से. तुम लोग बोलोगे तभी मैं रब आउट करूंगा. बोलो लिख तो बिठाओ कि नहीं, अभी भी लिख रहे हो? अरे लिखा मिटाऊं कि नहीं? ओ बच्चे लोग, प्यारे बच्चों. यस सर, डन नाउ. अफीफ लिखा? यस सर. ओके ओके. क्वेश्चन 39 विल बी रेड बाय G2. Calculate the value of the universal gravitational constant from the given data. यानी capital G. आगे बोलो. From mass of the Earth equal to 6 × 10^24 kg. Yeah. So radius of the Earth 6,400 kilometer. Yeah. And sir, acceleration due to gravity on the surface 9.8 m/s². अबे ना, सभी लोग मेरी बात सुनो. हमारी बात सुनो ध्यान से. देखो, हमको मास ऑफ द अर्थ दिया, हमको रेडियस ऑफ द अर्थ दिया, हमें एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी दिया, और हमें पूछा गया यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट. और मुझे इतना बताएगा रोशनी, प्रॉब्लम बता खाली, क्या है, क्या करना है हमको, कैसे करना है, खाली प्रॉब्लम बता रोशनी. सो वी हैव द मास, रेडियस एंड द ग्रेविटी, एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी, वी हैव टू फाइंड द यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट. आई लाइक द वे रोशनी आंसर्स. अच्छा, अब मुझे है ना कोई ऐसा फॉर्मूला जो जी और एम और जी और कैपिटल को कनेक्ट करता हो, मेरे को तो याद नहीं आ रहा है. जी एम जी आर का कोई फॉर्मूला है क्या? मेरे को तो याद नहीं आ रहा जरा भी. जी एम जी इक्वल टू क्या, मैं क्या करूं? कोई फॉर्मूला है जी एम जी आर के बीच में, चारों को कनेक्ट करने वाला कोई फॉर्मूला? कैसे करूं, कैसे करूं, मुझे तो याद नहीं आ रहा है. एनीबडी हु रिमेंबर्स? उष्णा, कैपिटल एम स्मॉल एम अपॉन आर स्क्वायर. क्या कैपिटल एम स्मॉल एम अपॉन आर स्क्वायर, ये किसके आंसर है? कैपिटल एम इनटू स्मॉल एम अपॉन आर स्क्वायर. कैपिटल एम इनटू स्मॉल एम अपॉन आर स्क्वायर इक्वल टू व्हाट? इक्वल टू क्या लिखूं? कैपिटल जी.
कैपिटल जी ओके और कोई जो ये आंसर से सहमत है सर जी आर स्क्वायर जी एम इज इक्वल टू जी आर स्क्वायर दैट्स द आंसर आई रियली लाइक मास यू आर माय फेवरेट नाउ ये आंसर कि जी एम जी आर को मैं और इक्वल टू जी एच स्मॉल आर स्क्वायर भी होता है मैं पूछ रहा हूँ जी एम जी आर का कोई गणित करने वाला फॉर्मूला कितनी बार रटाया है इस फॉर्मूले को लेकिन तुम लोग प्रूव करते हो कि एक्स एंड मार्ज ऑल आर रूप ओके हमको क्या चाहिए कैपिटल जी देखो कैपिटल जी इक्वल टू व्हाट जी बड़ा आर स्क्वायर अपॉन बड़ा एन क्योंकि एम नीचे आ जाएगा कौन एम ये ध्यान रखना एम नीचे आता है अब मुझे एक बात बताओ ना ऐसा यूनिट मास लेंथ और टाइम का क्या मास का ऐसा यूनिट क्या है मास का 100 किलोग्राम किलोग्राम लेंथ का 100 मीटर मीटर टाइम का 100 सेकंड मतलब किलोग्राम के साथ किलोमीटर जाता है क्या खाली इतना बोलो किलोग्राम के साथ किलोमीटर चलेगा किलोग्राम के साथ किलोमीटर नहीं चलेगा ये किलोमीटर दिया है ना दिस इज द मेजर मिस्टेक स्टूडेंट्स डू बोलो तो ऐसा केजी के एम चलता है नो केजी के साथ एम जाएगा तो इसको कन्वर्ट करना पड़ेगा दैट इज 6400 इंटू 1 किलोमीटर हाउ मेनी मीटर 1 किलोमीटर में कितने मीटर होते हैं 1000 तो इंटू 10^3 यानी कि इनके राइट है 64 × 10^5 मीटर ये ध्यान रखना बहुत इंपॉर्टेंट है ये स्टूडेंट लोग सीधा 6400 रख देते हैं वहां पे दैट इज रॉन्ग जी इज 9.8 बड़ा आर इज 64 का स्क्वायर इंटू 10^10 अपॉन कैपिटल एम 16 × 10^-24 इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो आंसर आ जाएगा आंसर आएगा क्वेश्चन 39 का आंसर आएगा क्वेश्चन 38 विल डू एज होमवर्क क्वेश्चन 38 होमवर्क ठीक है चलेगा इधर उधर का थोड़ा बहुत 10^-11 न्यूटन मीटर स्क्वायर अपॉन केजी स्क्वायर एक बार रूलर मार देता हूं देखो वी नो जीएम इक्वल टू जी कैपिटल आर स्क्वायर देयरफॉर कैपिटल जी विल बी जी आर स्क्वायर अपॉन जी के बदले 9.8 आर स्क्वायर इज 64 × 10^5 का होल स्क्वायर दैट इज 64 का स्क्वायर और 10^5 का स्क्वायर 10^10 मास ऑफ द बॉडी 6 × 10^24 नीचे लिखा था मैंने -24 मार्क कर दिया तो दिस विल बिकम -14 सो इसको सिंपलीफाई करेंगे तो आंसर आता है ये आई होप दैट्स क्लियर टू एवरीवन 38 के बाद सॉरी 39 के बाद 41 रीड करो पहले कॉपी कर लो हाँ कॉपी G2 Yes, sir. ये पहले कॉपी कर लिया आपने तो उसके बाद में बोलूंगा 41 क्वेश्चन नंबर 41 रीड करना है आपको और 40 यू विल डू एज होमवर्क हाँ चलो 41 रीड करो सर रीड करो सो कैलकुलेट द वैल्यू ऑफ एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी ऑन द सरफेस ऑफ मार्स इफ द रेडियस ऑफ द मार्स इज 3.4 × 10^3 किलोमीटर एंड सर इट्स मास इज 6.2 एंड सम एंड इट्स मास इज 6.4 × 10^23 केजी 6.4 × 10^23 एक और डिटेल लिख लो कैपिटल जी का कैपिटल जी आल्सो गिवन इन द 6.67
हाँ बच्चों, R is what? What is capital R in this problem? Let me ask. Alok, capital R क्या है बेटा? Alok. Radius sir, radius. Radius किसका? Radius किसका? Circle का. Radius किसका? Radius of. Okay, ohm. Radius of. Ohm. Mars, sir. Mars. That is Mars. Right. Mars. Yeah, that's right answer. Okay, therefore, chota g will be gm upon r square. Ekdam easy problem hai. G kitna hai? 6.67 into 10 raised to minus 11. Mass kitna hai? 6.4 into 10 raised to 23. और डिवाइड बाय आर स्क्वायर 3.4 का स्क्वायर इनटू यहां क्या लिखो एनीवन कैन टेल मी व्हाट शुड आई राइट हियर यहां क्या लिखो चलो एक इंटेलिजेंट स्टूडेंट विल गिव मी आंसर द बेस्ट स्टूडेंट विल गिव मी आंसर माइनस हां या राइट राइट क्या अरे यार बोलो ना प्लीज इधर क्या लिखो ये देखो 3.4 इनटू 10 रे 3 का स्क्वायर है तो r स्क्वायर तो इधर क्या लिखूं ऊपर 6 और प्लस 6 और माइनस 6 माइनस 6 इज रॉन्ग एनीबॉडी कैन टेल मी व्हाट शुड आई राइट एकदम बेस्ट स्टूडेंट विल गिव मी आंसर जल्दी बोलो टाइम हमारे पास चलो मैं बता देता हूँ नहीं तो टाइम खत्म हो जाएगा ये क्या है ये क्या है ये रीड करो इसको ये क्या है क्या है ये अरे किलोमीटर का मतलब किलोमीटर किलोमीटर हाँ तो फिर दिस इज 3.4 इनटू 10 रेस टू 6 मीटर क्योंकि 1000 और ये 10 रेस टू माइनस 12 आएगा क्योंकि उसका स्क्वायर करना पड़ेगा वेरी केयरफुल इन दिस ये बहुत परेशान करते हैं किलोमीटर से मीटर कन्वर्ट करना भूल जाते हैं बच्चे लोग और जब छोटा जी सिंप्लीफाई करोगे तो आंसर आएगा 3.693 मैं चाहता हूँ एक स्टूडेंट एकदम विजिलेंट रहे विजिलेंट सर उधर आपने आपने किलोमीटर का मीटर नहीं किया सर आप अभी अभी बोल रहे थे और आप खुद नहीं करते हैं ऐसा मेरे को बोलोगे मेरे को चलेगा आई लव दैट ऐसे स्टूडेंट मेरे को जिंदगी भर याद रहेंगे बाप रे क्या मिस्टेक निकलता था मेरी क्या बोलता था और मेरी मिस्टेक नहीं होगी तो भी मैं पसंद करूंगा उस स्टूडेंट को बिकॉज ही इज पार्टिसिपेटिंग वो अंदर है लेक्चर के अंदर मारामारी करना चाहता है अभी मेरे पास समय की बहुत कमी है लेस देन 1 मिनट है चल एक बार फॉर्मूला पूछ लेता हूँ एक बार पूछ लेता हूँ मैं अस्का कैपिटल जी स्मॉल जी और जीएच में क्या फर्क है अस्का शेख अस्का शेख नहीं बोलने वाली है अच्छा फिर किसको पूछूं मार्च तो बताएगा मुर्तजा